हेलो, नमस्ते मैम। मैम मैं कह रहा था कि मैं आज ट्यूशन नहीं आ पाऊँगा। नहीं मैम, वो तबीयत ख़राब है थोड़ी। हाँ, वो एक्सीडेंट हो गया था, मेरा स्कूटी से ठुक गया था तो पैर में चोट आई है बहुत सारी, बेड पे लेटा हुआ हूँ। हाँ। ओके मैम। हाँ। हेलो। हाँ मम्मी। नहीं मैं भैंसों को नहला रहा हूँ, घर पे हूँ। भैंसों को नहला रहा हूँ मम्मी मैं। हाँ, 2 नहलाई, तीसरी पे नंबर है अब। अरे मम्मी नहीं, कौन कह रहा है मॉल आया हूँ? अरे भैया झूठ बोलते हैं, वो खुद गए हैं मॉल अपनी गर्लफ्रेंड के साथ। लो भैंसों की आवाज़ सुन लो। हाँ सुन ली? कौन सी बताना? हाँ ये चंपा है। हाँ हाँ ये चंपा है। किसकी सुनाऊँ? हैं? हेलो। अच्छा सुशीला की सुनाऊँ? लो। आ गई? हाँ। अब मम्मी नहलाने तो डिस्टर्ब मत करो। हाँ अब नहला रहा हूँ। हाँ अच्छे से नहला दूँगा। हाँ बकरी को भी नहला दूँगा। मम्मी मैं बहुत बिजी हूँ। गोबर मत कर देना भैया। हाँ गोबर मत कर देना बस। नहीं मम्मी, वो बकरी है, वो आदमी का आवाज़ निकाल लेती ना कभी कभी, तो उनने बोल दिया गोबर मत कर देना। हाँ टाइम से मतलब गोबर उठा के डाल दूँगा, सारा साफ़ कर दूँगा। हाँ टाइम से मत लो आप, टेंशन मत लो। मैं हूँ ना, मैं गोबर सारा उठा दूँगा मम्मी। हाँ। हेलो। हाँ बेबी। नहीं बेबी, बहुत बुखार आ रहा है, मैं घर पे सो रहा हूँ। नहीं बहुत तेज़ बुखार है, मैं क्या बताऊँ। नहीं। हाँ बेबी। नहीं बेबी मुझे बहुत बुखार है, मैं आज घर पे ही सो रहा हूँ। नहीं आज मैं मिलने नहीं आ सकता, मैं घर पे सो रहा हूँ, मेरे को बहुत तेज़ बुखार आ रहा है। हाँ शाम को दवाई लेने जाऊँगा। हाँ कम्बल में हूँ, कम्बल में, इसलिए आवाज़ गूंज रही है। नहीं। हाँ नहीं वो मम्मी है, वो खांसी रही हैं। नहीं। हाँ मम्मी को खांसी हो रही, तो उनकी दवाई लेकर आऊँगा अपनी भी। भैया तो अपनी गर्लफ्रेंड के साथ घूमने गए, मैं किसके साथ जाऊँगा दवाई लेने? नहीं। हेलो। अरे नहीं, मम्मी को ज़्यादा खांसी हो रही है आजकल, तो इसलिए वो खांस रही हैं। हाँ हाँ नहीं मम्मी, हाँ मम्मी को भी हो गई है, कुछ ज़्यादा ही हो रही है। बेबी मुझे सोने दो, मैं घर पे हूँ, मेरे को आराम करने दो। हाँ नहीं मैं नहीं आ सकता मिलने, मेरे को मेरे से खड़ा नहीं हुआ जा रहा है। नहीं वो टीवी चल रही है। हाँ नहीं मैं नहीं आ सकता मिलने। नहीं सिंचन देखूँगा मैं घर पे। हाँ उसके बाद डोरेमोन आता है, 2-3 एपिसोड देख के सो जाऊँगा। हाँ नहीं। क्या इंस्टाग्राम पे स्टोरी देखी थी मॉल की? हैं? नहीं। अरे वो भैया गए ना, तो उन्होंने फ़ोटो भेजी थी, मैंने लगा दिया सी, मॉल थोड़ी आया हूँ। नहीं मॉल में नहीं हूँ मैं घर पे सो रहा हूँ। हाँ मैंने कुछ खाया भी नहीं सुबह से लेटा पड़ा हूँ मैं खाट पे। हाँ कंबल में। अब हाँ मम्मी गर्म पानी करके ला रही हैं पीने के लिए, फिर सर पे वो रखेंगी। अरे मैं क्या बताऊँ, मेरा सर फटा जा रहा है। हेलो बचा लो। हेलो सर।